सबको परेशानियाँ यहाँ पे गटर भर जाते हैं आए दिन गलियों में पानी भर जाता है रोडों पे पानी भर जाता है पोलिथीन इतनी पड़ी होती है कि बांस मारता है निकलना भारी हो जाता है लोगों का टिकट मिलने ही चाहिए अगर ये इनको मिल गई तो हम लोगों की ताकत आ जाएगी ये लोग आती है हमारे पास समस्या के लिए तो मैं ये सब समस्या दूर करती हूँ जहाँ तक मुझसे होता है मैं करती हूँ ન્યૂઝ ફોર ગુજરાતમાં આપનું સ્વાગત છે આજે અમે આવ્યા છીએ અમદાવાદના ન્યૂ ફેશન નગર વિસ્તારમાં જ્યાં ઘણા સમયથી અહીંયા સ્થાનિકોની જે કમ્પ્લેન હતી કે વિકાસને લઈને અને વારંવાર અહીંયા જે કચરો જે કહેવાય નહીં એ કચરાના ઢગલા અને અહીં ડોર ટુ ડોર જે ગાડીઓ છે તે ગાડીઓ પણ નથી આવતી અને અહીં ચોમાસામાં પણ ખૂબ જ પાણી ભરાઈ જતું હોય છે અને જો કે આ તમામ સમસ્યાને લઈને જે નજમાબાનું જે તે વિસ્તારોમાં લોકોની મદદો કરતા હોય છે તો એ નજમાબાનું સાથે અમે વાતચીત કરીશું કેવી રીતના લોકોની મદદ કરે છે અને અત્યારે હાલમાં એમનું ત્રણ દિવસથી સેનો પ્રોગ્રામ ચાલી રહ્યો છે તમામ વિગતવાર વિશે અમે એમના સાથે વાતચીત કરીશું मतलब बेन आप जो विस्तार में अभी ठेलियों का वितरण कर रहे हो ठेली बांट रहे हो क्या कहोगे कितने दिन सी बांटो कितने घरों में अभी तक बांटी गई हमने करीब ढाई तीन सौ लोगों में बांटी है अभी हम समझते हैं ज़्यादा ही हो गई होंगे अंदाज़ हम आपको बता रहे हैं होगा ज़्यादा करके हमने बांटा है सबको यही है कि हमने सबसे बोला है कि देखो ये पोलीथीन का प्रयोग कम करो आप ये थैली इस्तेमाल करो क्योंकि पॉलीथीन से बहुत ज़्यादा गंदगी होती है जगह जगह कचरा जमा होता है बाँस आती है अपने अपने गटर भर जाते हैं लोगों को दिक्कत होती है बरसात में इतना पानी भर जाता है कि हम लोग निकल नहीं पाते मैं खुद नहीं निकल पाती हूँ हम अपने बच्चों की स्कूल की छुट्टियाँ करा देते हैं और ये सोचते हैं कि यहाँ की कब ये सफाई होगी कब यहाँ का सुधार होगा ऐसा कुछ भी यहाँ कुछ नहीं हुआ है हम ये चाहते हैं कि ये सब चीजें होना चाहिए अभी तक आप पब्लिक के बीच में कितनी बार उनकी समस्या को लेकर गए हो ये लोग आती है हमारे पास समस्या के लिए तो मैं ये सब समस्या दूर करती हूँ जहाँ तक मुझसे होता है मैं करती हूँ मैं ये सोचती हूँ सबको सबको सुविधा मिले क्योंकि किसी को परेशानी ना मिले आप एक कांग्रेस पार्टी के एक का मजबूत कार्यकर्ता भी हो और आपके लड़के भी कोई कार्यकर्ता है बराबर एक उद्देदार व्यक्ति है तो क्या कह रो का इस बार कॉरपोरेशन का जो आने वाला है चुनाव उसमें आपको टिकट मिलनी चाहिए और कांग्रेस पार्टी आपको टिकट देनी चाहिए क्या कह आप टिकट मांगोगे ये क्या कांग्रेस के ऊपर होता है कि कांग्रेस मुझे टिकट देगी कि नहीं देगी मुझे, मगर मुझे रखती हूँ क्योंकि मेरा बेटा बहुत मोहम्मद शोएब रंगरेज जो है बहुत ज़्यादा अच्छा काम करता है लोगों में खड़ा रहता है आप देखते होगे क्योंकि जो भी समस्या लेके आता हो उनकी समस्या दूर करता है और जहाँ तक कोशिश यही रहती है शोएब रंगरेज की क्योंकि ये सब काम करें क्योंकि लोगों को परेशानी ना हो क्योंकि परेशानी दूसरे को होती है तो हमें होती है क्या इस बार आप टिकट मांगोगे कॉरपोरेशन में जी मैं कोशिश तो कर रही हूं कि टिकट मुझे मिले और मैं लोगों की परेशानियां दूर करूं और यहाँ के लोगों का यही एक सवाल है कि आप जीतो आप जीतने के बाद मेरी समस्या सारी दूर करेंगे क्योंकि आप वैसे खड़ी होती हो और ये जब ये चीज हो जाएगी तो आप हम लोगों का सबका साथ दोगी और मेरा मेरी एक ही गुजारिश है क्योंकि ये सब चीजें होना चाहिए <laughs> क्योंकि सबको परेशानियाँ यहाँ पे है गटर भर जाते हैं आज दिन गलियों में पानी भर जाता है रोडों पे पानी भर जाता है पोलीथीन इतनी पड़ी होती है कि बांस मारता है निकलना भारी हो जाता है लोगों का अच्छा क्या कहोगे कि अगर कांग्रेस पार्टी आपको टिकट नहीं देती है फिर भी आप कांग्रेस पार्टी का काम करोगे कांग्रेस पार्टी का कार्यकर्ता तरीके आप काम करोगे जी मैं काम करूंगी क्योंकि मैं मैंने ये सोचा है मैं तो काम करती रहूंगी क्योंकि टिकट मुझे मिले या ना मिले मैं सबकी समस्या दूर करूंगी और मैं सबके आगे रहूंगी

और ये जो है कोई और कोई काम होम से कॉरपोरेशन से तो जल्दी नहीं है हाँ लाइट बिल जो है बहुत लड़ रहे हैं बहुत आ रहे हैं इस वक्त पे ये सब चीज़ों का जो है तकलीफ जीवन है, है। ये अभी नजमा आपा अपने जो है इनको आगे बानी जो है देते हैं हम लोग तो, तो काम कैसा रहता है आपको कैसा रहता? जी अच्छा है काम थोड़ा बहुत तो इनसे हो ही जाता है ना उम्मीद रखते हैं हम लोग इससे अभी थोड़े समय में इलेक्शन आने वाले के जी। तो आप जीवेदारी कांग्रेस तो? हम तो यही सोच रहे हैं की नजमापा को टिकट दिया जाए जी जो आएंगे तो क्या काम निकलेंगे आपको अब इनसे उम्मीद है कि ये जो समस्याएं रहती हैं ये हल हो जाएंगी कांग्रेस का कैसा काम है आपको उनका भी अच्छा काम है કે ભી અચ્છા કામ કામ હે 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 જો સમસ્યા હોતી વાત સે જેમ કે અહીંયા સ્થાનિક પણ બેન અમારી સાથે જોડાય છે અમે એમની સાથે પણ વાતચીત કરીશું કે એની સમસ્યા કોણ નિરાકરણ લાવે છે અને એમની સાથે કંધેથી કંધો મેળવીને કોણ જયારે ચોમાસામાં પાણી ભરાય છે ને તમામ વસ્તુઓને લઈને ઉભું રહે છે ક્યાં નામ ઓર આપ વિસ્તાર કે અંદર પાણી ભરાતા હોય કચરે ગાડી વગેરે ડોર ટુ ડોર નહીં આતી આપ પાસ કમ્પ્લેન સમય આપતો હો हम नजमा बहन के पास आते हैं वो हमारी हर तरह से तकलीफ़ दूर करते हैं और जहाँ आगे पहुँचो तो वो लोग कोई जवाब नहीं देते हो, सामने आते भी नहीं हैं हम लोगों को बहुत तकलीफ़ हो जाती बच्चे अच्छे कोई स्कूल नहीं जा पाते और जो गंदगी जितनी होती है ना सब गंदगी है ना इंसान के नाक बंद कर करके फिर मच्छर पैदा हो जाते मच्छर से फिर बीमार पब्लिक होने लगती है तो हम लोग जो है आजू बाजू में जो सब बोलते हैं तो नजमा आपा को के नजमा आपा देखो हम लोगों को ऐसी दिक्कत है अच्छा आप ये कंप्लेन को लेकर कॉर्पोरेशन में नहीं जाते और और जाते हो तो क्या कहते कोई? कोई नहीं सुनता कोई जवाब नहीं देता ना सुनता है बस बोल देते उनके पास चले जाओ उनके पास चले जाओ कोई चीज की सुविधा नहीं है अच्छा आप कंटाल के बाद में के पास आते हैं के पास ये नजमा आपा देखो तो कैसे पब्लिक एगी का कहते देखो यहाँ से खड़े भी होते और यहाँ के विस्तार में कोई काम नहीं करते अच्छा अभी इलेक्शन आ रहा है कॉर्पोरेशन का इलेक्शन आ रहा है